वो गलतियाँ गिनवाने लगे, वो गलतियाँ गिनवाने लगे, प्यार मोहब्बत की बातें करते करते। वो गलतियाँ गिनवाने लगे, प्यार मोहब्बत की बातें करते करते जंगे नफ़रत जताने लगे। वो गलतियाँ गिनवाने लगे, प्यार मोहब्बत की बातें करते करते जंगे नफ़रत जताने लगे। हम खामोश रहे, हम खामोश रहे, वो महफ़िलों में हमारा नाम बेवफ़ा बताने लगे। शुक्रिया। तुम्हारी मुस्कुराहट पर मरने की ख्वाहिश रखती हूँ मैं, तुम्हारी मुस्कुराहट पर मरने की ख्वाहिश रखती हूँ मैं। सच कहूँ तो आज भी तुमसे उतना ही इश्क करती हूँ मैं। तुम्हारी मुस्कुराहट पर मरने की ख्वाहिश रखती हूँ मैं। सच कहूँ तो आज भी तुमसे उतना ही इश्क करती हूँ मैं। मैं बेखबर थी कि वो मेरे प्यार का इम्तिहान कुछ इस हद तक लेगा। मैं बेखबर थी कि वो मेरे प्यार का इम्तिहान कुछ इस हद तक लेगा। नशिस्त में मुझे किसी और की बाहों में छोड़ देगा। तुम्हारी मुस्कुराहट पर मरने की ख्वाहिश रखती हूँ मैं। सच कहूँ तो तुमसे उतना ही इश्क करती हूँ मैं। कितना वक्त लगा तुम्हें मुझसे जुदा होने में। कितना वक्त लगा तुम्हें मुझसे जुदा होने में। कितना वक्त लगा तुम्हें मुझे जीते जी दफन करने में। कितना वक्त लगा तुम्हें मुझे जीते जी दफन करने में। आज अपने ही हालातों पर बेवजह हंसती हूँ मैं। आज अपने ही हालातों पर बेवजह हंसती हूँ मैं। सच कहूँ तुमसे उतना ही इश्क करती हूँ मैं। ना मोहब्बत की उम्मीद थी तुमसे, ना मोहब्बत की उम्मीद थी तुमसे, बस शामें रंगीन किया करते थे। ना मोहब्बत की उम्मीद थी तुमसे, बस शामें रंगीन किया करते थे। हम तुम्हारे करीब रहने के लिए गैरों के साथ नाजायज़ संबंध किया करते थे। तुम्हारी मुस्कुराहट पर मरने की ख्वाहिश रखती हूँ मैं। सच कहूँ तो तुमसे उतना ही इश्क करती हूँ। ना गवारा था मुझे उसका यारों के संग तक ठहाके लगाना। ना गवारा था मुझे उसका यारों के संग तक ठहाके लगाना। जीते जी जहर के घूंट पीती हूँ मैं, जब उसे किसी और के साथ हम बिस्तर देख लेती हूँ मैं। तुम्हारी मुस्कुराहट पर मरने की ख्वाहिश रखती हूँ मैं। सच कहूँ तो आज भी तुमसे उतना ही इश्क करती हूँ मैं। नामंजूर है मुझे उसका मेरे अलावा किसी और का हो जाना। नामंजूर है मुझे उसका मेरे अलावा किसी और का हो जाना। इस करके ज़िंदगी से मौत के सौदे की गुहार करती हूँ मैं। सच कहूँ तो तुमसे उतना ही इश्क करती हूँ। एक छोटा सा रेड लाइट सब जानते हैं, तो मेरी लाल बत्ती है वो, मेरी लाल बत्ती है। ये बात कुछ वक्त पुरानी है। आखिर वो चौक कैसे भूल सकता हूँ मैं। वो दिन, वो शाम, वो लखनऊ की गर्मी और वो बारिश। वो लखनऊ की गर्मी और वो बारिश, लाल बत्ती से हरी बत्ती तक मेरे सामने से, मेरी कार के सामने से मुझे हाथ का इशारा देती हुई जाती हुई तुम, प्लीज़ सा क्यूट सा चेहरा बना के मुझे प्लीज़ कहती हुई जाती हुई तुम। कैसे भूल सकता हूँ मैं। भीगे बाल, भीगी साड़ी, भीगी सड़क और तुम। हाँ, एक हाथ मुझे इशारा कर रहा था और दूसरी तरफ मैं कार के इस पार शीशे को साफ करता हुआ तुम्हें देखने की कोशिश कर रहा था। शायद उस एक मिनट में मैंने तुम्हें इतना देख लिया था कि मुझे आज भी याद है। तुम्हारी साड़ी, तुम्हारा बैगेट का बैग, एक छोटी सी बिंदी, भूरे रंग की शायद डार्क सी लिपस्टिक और एक घड़ी और तुम्हारी भीगी साड़ी। तुम तो चली गई थी, मैं वहीं उसी जगह खड़ा रह गया था। गाड़ी की लंबी कतार मेरे पीछे थी, जिनके हॉर्न की आवाज़ सबको जा रही थी बजाय मुझे छोड़ के, और बाकी सबकी जैसे आंखों पर पट्टी बन गई थी। सिर्फ तुम्हें मैं देख पा रहा था। मुझे लगा जैसे मेरे और तुम्हारे अलावा वहाँ कोई है ही नहीं।
बैकग्राउंड में एक धीरे से एक गाना, तुम आ गए हो, दूर आ गया है, नहीं तो चरागों से लो जा रही थी। स्लो मोशन में तुम्हारी तरफ बढ़ता हुआ मैं, और तभी किसी ने शीशे पर खटखटाया। तुम्हारे ख्याल से अपने आप को वापस लाता हुआ मेरा ध्यान जब मेरी खिड़की पर गया तो पुलिस के एक सदस्य खड़े हुए थे जो मुझे शायद पागल समझ रहे थे, और ये उन्होंने मुझे बता भी दिया था। पागल है कि जो गड्ढे ने बीच में लगाया खड़ा है, पीछे लाइन ना दिखती, हॉर्न की आवाज ना दे रही के, चल गाड़ी साइड में ला ले, चालान कटवा ले। अब उनको क्या समझाता, चलान तो उसका काटना चाहिए ना जो मुझे बीच में छोड़कर चली गई थी, मेरा क्यों यार। पर ये ख्याल मेरा था जो मेरे दिमाग के उपज थी, तुमसे शुरू और तुम तक खत्म थी। पर अब मैं तुम्हारे ख्याल से बाहर नहीं आया था। उन्होंने मुझसे गाड़ी के कागज मांगे, हाँ जी, ड्राइविंग लाइसेंस, मैंने आधार कार्ड पकड़ा दिया, इंश्योरेंस है, मैंने आरसी पकड़ा दी। अगले बोल उनके ये थे, साले दिल में नशा करके गाड़ी चला रहे, चल थाने। मेरे लाख समझाने पर भी वो समझने वाले नहीं थे, क्योंकि उनकी भाषा से पता चलता था वो जाट थे, और मेरे कुछ दोस्त कॉलेज में जाट रहे हैं, और जाट यार सुनता कम है सुनाता ज़्यादा है। तो थाने चले गए भाई। वहाँ एक दरोगा बैठे हुए थे जिनके माथे पर टीका था, तो लगा थोड़े शांत स्वभाव के थे। उनसे थोड़ी बातचीत की तो पैसे ले देकर कुछ बात बन गई थी। पीछे से एक आवाज़ आ रही थी जो बार बार फ़ोन पर बोल रही थी, रिपोर्ट करवाती हैं, कुछ पता चलेगा तो कॉल करेंगे। अब फिर से मेरा ख्याल उन तक पहुंच गया और मैं पैसे निकालते निकालते कहीं खो गया। तभी वो हवलदार आए, फिर खो गया, देख मैंने लग रहा है कुछ गड़बड़ है, तू नशा करके चला गया, चल थाने के अंदर, चल जेल के अंदर, इसे डाल लूँगा मैं आज। पर वो जो दरोगा थे वो थोड़े मुझे शांत स्वभाव के लगे, तो मैं पैसे देके फटाफट से वहाँ से निकलने लगा। अचानक से दरवाजे पर किसी से टकरा गया, आवाज़ आई गिरने की, तो एक बैग गिरा। वो बैगेट का बैग मेरी लाल बत्ती का था। मेरे होठों पे एक बड़ी सी मुस्कान, लाल बत्ती। मैंने बैग उठाया और पीछे से आवाज़ आई, माफ़ कीजिएगा। और भाई जहाँ लड़का और लड़की टकरा जाएं वहाँ एक बात हो जाती, नहीं नहीं आपकी गलती नहीं, हमारी गलती है। एक बहस छिड़ जाती है, ना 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 माफ़ कीजिएगा, नहीं नहीं मेरा ध्यान कहीं और था, नहीं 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 हमारा ध्यान कहीं और था। अब कैसे कैसे करके बात थोड़ी बड़ी, बाहर निकले तो पता चला उनकी एक्टिवा खो गई थी। थोड़ा बहुत नाम जान गए थे, रोशनी उनका नाम था, और अभी जैसे बताया चौक पर हमें वो मिली थी। अब ख्याल ये आया, अंधेरा हो चुका था, तो सोचा कि उन्हें ड्रॉप कर दें अपनी कार से। तो कार की तरफ इशारा करते हुए जैसे ही बोलने लगा, एक गाड़ी उससे पहले आके रुक गई। उस गाड़ी में से एक लड़का, ब्लू शर्ट, ब्लैक पैंट और फॉर्मल ब्लैक शूज़, आईसाइट वाला चश्मा लगाया हुआ था, 6 फीट हाइट थी उसकी, दिखने में भी बड़ा सही लगता था यार। मन में ख्याल आने ही वाला था कि पूछ लें ये कौन है, इससे पहले ही बता दें मेरे हस्बैंड हैं। अब वो उन्हें छोड़ने का जो ख्याल मेरे दिल में था कि मैं उन्हें घर तक छोड़ूंगा, वो मैंने वहीं दबाया, अपनी कार को घुमाया, उस चौक पर गए। और आज भी जब उस चौक पर जाता हूँ ना, तो वही चौक है, वही बारिश है, वही धूप है, सब कुछ वही है, बस तुम नहीं हो, ना तुम कभी वहाँ हो पाओगे, और ना मेरा ख्याल अब वहाँ हो पाएगा, मेरी लाल बत्ती। शुक्रिया, शायद आप सबको अच्छा लगा।